क्लास 9th का इंग्लिश का पोइट्री का ये तीसरा चैप्टर है, ब्लो ब्लो दो विंटर वाइंड। चैप्टर का क्या नाम है? ब्लो ब्लो दो विंटर वाइंड। और इनका लेखक है विलियम शेक्सपियर। ध्यान से देखिए, रीडिंग करना सीखिए। 9th में अधिक बच्चों को रीडिंग दिक्कत है और रीडिंग के बाद हिंदी करना तो दिक्कत है ही, तो पहले आप रीडिंग करना सीखिए और लास्ट तक बने रहिए। लास्ट तक हम रीडिंग के साथ साथ आपको हिंदी अर्थ भी बताते चलेंगे, जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम में। इंग्लिश में माइन तो 10वां तक नहीं रहता, लेकिन इंटर में जो होता है इंग्लिश पूरा का पूरा आपका इंपॉर्टेंट होता है। चलिए शुरू करते हैं, लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, विलियम शेक्सपियर, ये जो है इनका जन्म और ये मृत्यु डेट है, ये आपको ध्यान रखना है। 1564 टू 1616, कहने का मतलब 1564 में जन्म हुआ और 1616 ईस्वी में डेथ हो गया। विलियम शेक्सपियर द ग्रेटेस्ट प्ले राइट एंड पोइट इन इंग्लिश लिटरेचर। देखिए, वाज द थर्ड ऑफ 8 चिल्ड्रेन बोर्न टू ए ग्लोब मेकर इन स्टार्टफोर्ड ऑन अवॉन इन इंग्लैंड। कहने का मतलब विलियम शेक्सपियर जो हैं अंग्रेजी भाषा के महानतम नाटककार और इंग्लैंड के स्ट्रेटफोर्ड यानी एवन में रहने वाला दस्ताना बनाने वाले के 8 बच्चों में से एक थे। दस्ताना बनाने वाले 8 बच्चों में से एक ये भी थे। देखिए, ही रिसीव्ड लिटिल फॉर्मल एजुकेशन। कहने का मतलब देखिए, उन्होंने थोड़ी औपचारिक शिक्षा प्राप्त की। लिटिल फॉर्मल मतलब औपचारिक शिक्षा प्राप्त की। एट 18 ही मैरिड एन्ने हाथवे एंड सून मूव्ड टू लंदन। देखिए, 18 वर्ष की उम्र में उनकी शादी अने से हो गया और जल्द ही हाथवे के साथ ही वे क्या हुए? लंदन चले गए, लंदन में शिफ्ट हो गए, मतलब लंदन चले गए। विद इन ए फ्यू ईयर्स, कुछ ही वर्षों में, ही वॉज ए वेल नोन एज ए लीडिंग एक्टर एंड प्ले राइट। देखिए, कुछ ही वर्षों में वे प्रमुख अदाकार और नाटककार के रूप में जानने लगे। लोग इनको प्रमुख नाटककार के रूप में जानने लगे। देखिए आगे, his great tragedies include Hamlet 16:2, Othello 16:4, King Lear 16:5 and Macbeth 16:6। मतलब उनके द्वारा इनके दुखांत नाटक जिनको कहते हैं, ये हैमलेट जो है 1602 में, ओथेलो 1604 में, किंग लियोर 1605 में और मैकबेथ जो है 1606 में इनकी दुखांत नाटक है। अब देखिए, ही रोट 154 सोनेट्स। ये 154 कविताएं लिखी। सोनेट्स जो होते हैं 14 लाइन का होता है। सम ऑफ देम आर एड्रेस्ड टू एन अट्रैक्टिव यंग मैन। ये अट्रैक्टिव यंग मैन कहने का मतलब द आर्ट ऑफ साउथैम्पियन whom द पोइट रग्स टू मैरी। कहने का मतलब ये 154 कविताएं लेकिन उनमें एक आकर्षक युवा व्यक्ति के बर्ताव करने के तरीके को बताता है। मतलब युवा जो व्यक्ति होता है, जो युवा व्यक्ति, आकर्षक युवा व्यक्ति, उसका कैसा बर्ताव होता है, ठीक है, बर्ताव के संबंधित बताया है। जो अदर्स टू द मिस्ट्रियस डार्क लेडी, मतलब जो अट्रैक्टिव आकर्षक पुरुष होते हैं वो काली महिलाओं के साथ कभी की शादी के लिए जो उकसाता है उनके बारे में बताता है, ठीक है। ए लव ट्रायंगल ट्रू मैन टू ए वोमन इज सजेस्टेड इन ए नंबर ऑफ सोनेट्स। कहने का मतलब एक प्रेम त्रिकोण एक महिला के लिए 2 पुरुष अनेक कविताओं में वर्णित है। ब्लो ब्लो दो विंटर वाइंड इज अबाउट मेंस इनग्रेटिट्यूड। देखिए, ब्लो ब्लो जो दो विंटर वाइंड जो है एक कविता है, उदाहरण है मनुष्य के अकृत घनता के संबंध में। द कॉल्ड विंटर वाइंड डज नॉट causes so much suffering as a man in ingratitude। मतलब ठंडी शरद हवा जो है उतनी कष्टदायक नहीं होती जितनी आदमी की अकृत घनता है, मतलब आदमी जो व्यवहार करता है किसी के साथ वो। तो चलिए अब आते हैं पोयम में। ये बहुत थोड़ा सा बड़ा था, पोयम बहुत छोटा है, आपके लिए हम लिख करके बताए हैं, ध्यान से समझिए और लाइक कर दीजिए। देखिए, ब्लो ब्लो द विंटर वाइंड आपके लिए हम लिख करके, आपको पहले से ही बोले थे हम लिख करके लाए हैं, आप ध्यान से देख सकते हैं। देखिए, फर्स्ट लाइन है ब्लो ब्लो द विंटर वाइंड, मतलब एम्बियंस जारी की ठंडी हवा की अबाध गति से बहते रहने को न कहता है। दो आर्ट नॉट सो अनकाइंड, वह अनुभव करता है कि जाड़े की ठंडी हवा इतनी निष्ठुर और कष्टदायक नहीं है। मतलब ये जाड़े की हवा को न कहते हुए कहते हैं कि ये जाड़ा का जो हवा है उतना निष्ठुर और कष्टदायक नहीं है।
एज मेंस इरिगेटिट्यूड इन ग्रेटिट्यूड, जितना कि मनुष्य की अकृत घनता, मनुष्य का जो व्यवहार होता है। दे ट्रूथ इज नॉट सो कीन, जाड़े की ठंडी हवा उतनी अगर रूप से डंक नहीं मारती, अगर रूप से डंक नहीं मारती। आगे बढ़ते हैं। बिकॉज दो आर्ट नॉट सीन, क्योंकि हम लोग हवा को बहते हुए देख नहीं सकते। अब देखिए, हवा ठंडी रहे बहुत परेशान करती है, लेकिन हमें उतना कष्ट नहीं होता क्योंकि हम हवा को देख नहीं सकते। ऑल्दो दे ब्रीथ बी रूड, केवल उसका हम अनुभव करते हैं सांस लेकर के। हाय हो सिंग हाय हो अनटू दिस ग्रीन हॉली, ठंडी हवा का बहना बड़ी ही दुखकर है, जीवन का आनंद ले। मतलब ठंडी हवा बहती है, बड़ा ही दुखदाई होता है, लेकिन उसको छोड़िए, जीवन का आनंद लीजिए। मोस्ट फ्रेंडशिप इज फिगिंग मोस्ट लविंग मोर मीर फुली। देखिए समझते हैं, मोस्ट फ्रेंडशिप इज फिगनिंग मोस्ट लविंग मीर फुली, कहने का मतलब सच्चे मित्र बहुत कम मिलते हैं, प्यार दिखाना मूर्खता है। सच्चे मित्र बहुत कम मिलते हैं, प्यार दिखाना क्या है? मूर्खता है। देन हाई हो द हॉली, तब ऊंचा हो झाड़ियों में। अब आगे देखिए, अर्थ कुछ देखिए कुछ डिफरेंट रहता है, लेकिन आपको अर्थ जो है पोएम से संबंधित मिला करके पूरा लाइन बनाना है। चलिए आगे बढ़ते हैं पोएम में। देखिए, दिस लाइफ इज मोस्ट जॉली, यह जीवन सचमुच विनोदी है। फ्रिजी फ्रिजी दो बिटर स्काई, एमिनियस जो होते हैं आसमान को भी जम जाने को कहता है। जैसे अधिक जाड़े मतलब अधिक जाड़े पड़ने पर पानी बर्फ के रूप में बदल जाता है, उसी प्रकार आसमान को भी जम जाने के लिए कहता है। दो डोस्ट नॉट बाइट सो नाई, परंतु ठंडा आसमान भी उसमें दांत से नहीं काटता, मतलब ठंडा आसमान भी उतने दांत से नहीं काटता। आगे देखिए, एज बेनिफिट्स फॉरगोट, जैसा कि किसी व्यक्ति के प्रति की गई भलाई को भूल जाएं। दो देखिए, दो द वाटर्स रैप, जाड़े की ठंडी हवा समुद्र के जल को भी विकृत कर देता है। मतलब ये दो द वाटर्स रैप मतलब उसको भी ठंडा कर देता है। दे सिटिंग नॉट सो शार्प, लेकिन यह इतने कष्टकार रूप से डंक नहीं मारते, जाड़े की हवा कष्टकार रूप से डंक नहीं मारते। एज फ्रेंड रिमेंबर्ड नोट, जैसा कि एक दोस्त अपने दोस्त को भूल जाए। हाई हो सिंग हाई हो अनटू द ग्रीन हॉली, सच्चे मित्र। देखिए, हाई हो सिंग हाई हो अनटू द ग्रीन हॉली, तो इसका अर्थ हाई हो सिंग हाई हो अनटू द ग्रीन हॉली, इसका अर्थ होगा ठंडी हवा का बहना बड़ी ही दुखकर है, जीवन का आनंद लो। मोस्ट फ्रेंडशिप इज फिगनिंग मोस्ट लविंग मीर फुली, सच्चे मित्र बहुत कम मिलते हैं, प्यार दिखाना मूर्खता है। ये थोड़ा सा ऊंचा नीचा हो गया है, दिक्कत हो गया था। देन हाई हो द हॉली, तब ऊंचा हो झाड़ियों में। दिस लाइफ इज मोस्ट जॉली, प्राकृतिक उतना कठोर नहीं है जितना कि मनुष्य। तो इस प्रकार से हमने बोलो बोलो द विंटर वाइंड जो है ये पूरा चैप्टर जाना, इसका हिंदी अर्थ। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू।